morning children, class 5. This is your mathematics period. So we will start the story sums today. Now take out page number 149, exercise number 9.3. First of all, you will note down question number 3. We'll start with question number 3. Okay. Put date, exercise number in your classwork notebook. This is exercise 9.3. These are the story sums or word problem, you can say. Okay. I'm taking up third one. Now, let me read out the question. What will be the cost of mowing grass in a rectangular field? So, in the question itself, it is given that it is a rectangular field of dimensions 240 meters by 120 meters at the rate of rupees 10 per square meter. It means the dimensions given means that you have been given length and breadth of the this rectangular field. Length and breadth are given to you, so you have to take out the area. क्योंकि उसके अंदर moving grass के लिए, क्योंकि हमें उसके अंदर घास लगानी है उस field में, we have to put grass in that field. तो कितना grass कहाँ पे लगेगी? कोई corners में तो लगेगी. It means we have to take out the area. Area निकालना है हमको. तो we'll write the length of the, you can take 240 as length or breadth, उसमें कोई फर्क नहीं पड़ता because it is not mentioned properly. So कोई भी चीज ले सकते हैं हम. I'm writing the statement first. The length of the field is equal to 240. Fine. And the breadth of the field is 120 meters. Now we'll take out the area. Area of the field know what is the formula for that? That is length into the formula is length into breadth. So I'm writing here, always put the formula first. Now I will put the values in it. That is 240 is to be multiplied by 120. ठीक है, ये आपका एरिया निकलेगा यहाँ पे. See what I am doing? यहाँ पर आप एरिया निकालेंगे and the area will be in square meters दिया हुआ है तो meters में लिखेंगे. Now take out, multiply both of them. This will be your 12 को हमने अगर 12 24 इन मल्टीप्लाइड 2 जीरोस तो आपको पता ही आएगा. दैट विल बी योर 288 एंड 00 स्क्वायर मीटर्स. ये पूरा एरिया निकल आया हमारा. अब एरिया में हमें वो क्या कह रहा है कि वो रुपीस 10 के हिसाब से, रुपीस 10 के हिसाब से हमें रेट दिया हुआ है. उसने हमें रेट दिया हुआ है हमें रुपीस 10 के हिसाब से. तो वो कह रहा है कि हमें एक्चुअल में एरिया नहीं निकालना है. यहाँ पे एरिया तो हमें इसलिए निकालना पड़ा क्योंकि हमें एरिया की हमें फील्ड निकालनी है. ठीक है,
कितना कितना एरिया हमको कवर करना है ग्रास लगाने के लिए, वो निकालना है हमको। अब एक्चुअल में हमारा जो मेन आंसर हमारा आएगा कि हमें उसको 10 के हिसाब से हमें फील्ड का पर स्क्वायर मीटर का दिया हुआ उसमें कि एक स्क्वायर मीटर के लिए कितना 10 रुपये लग रहा है, तो इतने स्क्वायर मीटर में के लिए हमें कितना लगाना पड़ेगा। ठीक है, निकालिए आप, पहले इतना कर लीजिए। फाइन, नाउ यू विल राइट द रेट ऑफ मूविंग ग्रास ग्रास क्या दिया हुआ है इज इक्वल टू मैं रुपीज का साइन ये वाला लगाऊंगी अभी, हाँ, तो मेरे पास इस पे नहीं लगेगा। रुपीज 10 पर स्क्वायर मीटर्स, फाइन। तो आपको अब निकालना है रेट ऑफ एरिया, कितना दिया हुआ है एरिया, टोटल एरिया हमारा कितना था जो हमारा ऊपर आया 28800 इज टू बी मल्टीप्लाइड बाय रुपीज 10। विल गेट द आंसर एज रुपीज 2 अगेन 88, यहाँ पर 2 जीरो थे, 1 जीरो हमारा 10 वाला आ गया, तो इट विल बी योर 288,000, दिस विल बी योर आंसर। फाइन, and you will write the answer as in the last, you will write the answer, kaise likhenge niche, the cost of moving grass in a rectangular field of the dimension this will be, pura answer aap question mein se hi nikalenge, the cost se leke aap pura likhenge, rate will be rupees this much, राइट ऑन योर ओन, वहां से उतारिए जल्दी से आंसर। रेक्टेंगुलर फील्ड रुपीज 288,000, फाइन, दिस विल बी योर आंसर। नाउ आई विल टेक अप द नेक्स्ट क्वेश्चन। 100 bricks ऑफ लैंड 24 सेंटीमीटर एंड ब्रेथ 15 सेंटीमीटर ईच आर यूज्ड टू टाइल अ पाथ, व्हाट इज द एरिया ऑफ द पाथ। सिंपल, here you have to take out the area, so I am taking up fourth one also, bricks kitni thi 100 bricks di hui hai aur usne length and breadth hame alag se di di hai, to hum kya karenge, sabse pehle likhenge jo what is given, jo given hota hai hamesha pehle usko likh lena chahiye, so that you will not get confused, length is equal to लेंथ कितनी दी हुई है उसने हमें, डायमेंशन दी हुई है, लेंथ ऑफ द ब्रिक किस चीज की है 24 सेंटीमीटर, और दूसरा सबसे पहले आपको यह भी देखना होता है कि आपको दोनों एक ही यूनिट में दिए हैं या नहीं, जैसे मैंने आपको पहले भी बता रखा है, फर्स्ट स्टेप इज टू सी वेदर द यूनिट्स आर ऑफ द डिजिट्स गिवन आर सेम और नॉट, अगर सेम नहीं है देन यू विल हैव टू फर्स्ट मेक देम सिमिलर, नहीं तो आपका क्वेश्चन गलत हो जाएगा। लेंथ ये दी हुई है एंड नंबर ऑफ ब्रिक्स कितनी है, ये सब कुछ उसने हमें दिया हुआ है, मैंने सबसे पहले वही लिख दिया, हमेशा पहले गिवन में यही लिख लेना चाहिए, ठीक है। नंबर ऑफ ब्रिक्स थी 100 और एक ब्रिक की लंबाई और चौड़ाई उसने दी हुई है, लेंथ और ब्रेथ दी हुई है 24 सेंटीमीटर एंड 15 सेंटीमीटर, सो फर्स्ट यू विल टेक आउट द एरिया ऑफ वन ब्रिक, एक ब्रिक का निकालेंगे हम एरिया, कितना हुआ 24 इज टू बी मल्टीप्लाइड बाय अगेन 50, बिकॉज वी नो द फॉर्मूला
फॉर टेकिंग आउट, इसको ब्रैकेट में लिखिए, लेंथ मल्टीप्लाइड ब्रेथ. फाइन, या हमें लेंथ ब्रेथ मल्टीप्लाइड ब्रेथ करा हमने, इज इक्वल टू, आप आंसर इसको निकालेंगे 24 एंड 15 को मल्टीप्लाई करके, यू कैन यू विल मेक अ रबर कॉलम एंड यू विल डू इट, और यू कैन शो इट इन योर फेयर वर्क ऑल्सो. हमेशा तुक्केबाजी नहीं करनी चाहिए, करके देख लेना चाहिए. आपके पास अगर रफ कॉलम आप बनाना चाहें तो रफ कॉलम भी बना सकते हैं, अदरवाइज यू कैन डू इट इन फेयर वर्क ऑल्सो. अगर फेयर में करोगे दैट विल बी मोर इजी, और अच्छा भी रहता है, फुल मार्क्स उसमें मिलते हैं. दैट इज योर 360 स्क्वायर सेंटीमीटर. नाउ देर आर 100 ब्रिक्स, ब्रिक्स कितनी है 100, सो द पाथ एरिया ऑफ द पाथ निकाल रहे हैं क्योंकि 100 ब्रिक लगेंगी वहां पे, एरिया ऑफ द पाथ निकालेंगे हम. 360 एक का एरिया निकला है और हमारे पास नंबर ऑफ ब्रिक्स हैं आर 100, सो वी विल अगेन मल्टीप्लाई. तो एरिया कितना निकला है बेटा आप लोगों का, एरिया निकला है 36000 स्क्वायर सेंटीमीटर, एंड यू विल राइट अगेन द आंसर एज द एरिया ऑफ द पाथ, द एरिया ऑफ द पाथ area of the path in which 100 tiles 100 bricks are used will be 23600 square centimeter. This will be your answer. I hope you have understood how to do the story sums while taking out the area. So we will continue with the next sum. Ab aap apne aap karenge. Okay, I hope you have understood that. So note down the next question and try to do it on your own. Then I will discuss.